अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं? खैरियत से हैं? तो आज हम गाइस जा रहे हैं, किसी ने हमारी चाय की दावत की है अस्तौर में। और ये आप अस्तौर के रास्ते देख सकते हैं, बहुत ही ख़तरनाक रोड भी बहुत तंग है, पहाड़ और दरिया है। तो चले इंशाल्लाह हम निकल पड़े अपने सफ़र की तरफ। और अभी हम इंशाल्लाह अस्तौर के करीब हैं, तो आए आपको दिखाते हैं। किसी ने ट्राउट फ़िश और चाय पे बुलाया था, तो अभी ये हम उनके एरिया में पहुंच चुके हैं। ये पुल हमने क्रॉस करना है और वो सामने ग्रीन कलर का घर है उनका, ये दरख्तों के बीच। तो चलें आए चलते हैं इंशाल्लाह, पुल को क्रॉस करते हैं और चलते हैं उनके घर इंशाल्लाह। ये उनका छोटा बेटा भी हमारे साथ है, हमें रिसीव करने भी आए थे। ये देखें जी, पहले आपको मिलेगी यहाँ की फ़्रेश चेरी और खुबानी, और ये ट्राउट फ़िश और चाय।